वेलकम दोस्तों, दिस इज़ डी ट्रेंडर्स। तो आज हम एक ऐसी एप्लीकेशन का रिव्यू करने जा रहे हैं जो शायद ही किसी यूट्यूबर ने की हो। तो सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर को ओपन करें और आप सर्च करें आई रिंगटोन। ये वीडियो देख के भी आपको मज़ा आएगा और इसमें कौन कौन से फंक्शंस हैं ये आपको इस वीडियो में पता लग जाएगा। सबसे पहले हमने इसको ओपन कर लिया है। जितने भी टून हैं सब आपके मोबाइल में आ जाएंगी। ये देखिए जी, मैंने पहले सिलेक्ट किया, वो परमिशन मांग रहा है, आपने इसको अलाउ कर देना है। ये देखिए जी, अलाउ परमिशन को ऑन कर देना आपने। तो ये देखिए, मैंने इसके रिंगटोन के ऊपर क्लिक किया और फिर करते हैं। तो अब आपने क्या करना है, सेटिंग में जाना है और वहाँ पे सर्च करें रिंगटोन्स। ये देखिए जी, आपके सामने आ गया है ऑप्शन और आप देख रहे हैं आईफोन की मिक्स है मेरे ख्याल से रिंगटोन। मैंने वो सिलेक्ट जो सी की थी एप्लीकेशन से, वो इधर मेरी सेटिंग में भी आ गई है। ये देखिए जी, आप इसका वॉल्यूम हम ऊंचा कर देते हैं, आपको पता लग जाएगा। ये देखिए जी आप, तो इसके बाद हम फिर उसी एप्लीकेशन में जाएंगे। जितने भी रिंगटोन है आईफोन की वो आप इस एप्लीकेशन में ढूंढ सकते हैं, जो मर्ज़ी आप लगाए, ऑल इन वन है। आप इसमें रिंगटोन, अलार्म, किसी दोस्त को भी शेयर कर सकते हैं रिंगटोन। ये देखिए जी, आईफोन रिमिक्स लगी हुई है इधर। अब हम और कोई लगाते हैं इसके ऊपर। ये लग गई जी, एपेक्स। ये देखिए जी आप, ये लग गई, खुद ही लग गई है। इसके बाद और भी है, और आप नोटिफिकेशन के ऊपर अब आते हैं हम ऑप्शन के ऊपर। ये देखें, नोटिफिकेशन के ऊपर भी वो लगी हुई है। इस वीडियो के बैकग्राउंड में थोड़ा सा आपको शोर देखने को मिलेगा और आप इसको मैनेज कर लेना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दें। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, दी ट्रेंडर को सब्सक्राइब कर दें। ये देखिए, जो ओल्ड फ़ोन की भी सिलेक्ट की है, ये आपके सामने ओल्ड फ़ोन की भी आ गई है। ये अब हम अलार्म के ऊपर चलते हैं, अलार्म के ऑप्शन के ऊपर। मैं पहले भी कह रहा हूँ, इस वीडियो में आपको थोड़ा सा शोर देखने को मिलेगा, आप इसको मैनेज कर लेना। और ये अब हम अलार्म को ऑन करते हैं। तो ये इसकी अलार्म टोन है इसकी, ये इधर लगी हुई है मूविंग फ्लावर। ये अब हम इसमें से कोई भी सिलेक्ट करेंगे और उसमें आ जाएगी। ये हमने पिन बॉल को सिलेक्ट किया और आप देखेंगे कि उसमें भी वही पिन बॉल ही आएगी। इसको थोड़ा सा आपने स्क्रॉल डाउन करना है, ढूंढनी है इसमें पिन बॉल कहाँ है। ये देखिए जी, पिन बॉल आपके सामने। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दें। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, डी ट्रेंडर को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को शेयर भी करें।
अगर जो कोई मसला आ रहा है वो कमेंट करके भी पूछ सकते हैं मुझसे। ये देखिए, जब हम आईफोन रिमिक्स की भी आई हुई है।